So, learning outcomes of the chapter, the financial policy and corporate strategy. We are required to learn something like this. One, strategic financial plan, that is financial decision making and framework. Second, strategy at the different hierarchy levels. Third, financial planning. Fourth, interface between the financial policy and the strategic management. And fifth, balancing financial goals vis-a-vis sustainable growth. So, one by one, hum log shuru karte hain. The first is the strategic financial decision making and framework. Capital investment is springboard. Springboard ka matlab kya hota hai? Jahan se hum log chhalang lagate hain, aisa. For wealth creation. तो कैपिटल इन्वेस्टमेंट से ही हम लोग हमारा वेल्थ बढ़ा सकते हैं. इन द वर्ल्ड ऑफ द इकोनॉमिक अनसर्टेनिटी द इन्वेस्टर्स वांट टू मैक्सिमाइज देयर वेल्थ बाय सिलेक्टिंग ऑप्टिमम इन्वेस्टमेंट एंड फाइनेंशियल अपॉर्चुनिटीज दैट विल गिव देम मैक्सिमम एक्सपेक्टेड रिटर्न एट द मिनिमम रिस्क. तो रिटर्न हमको हमारा मैक्सिमाइज करना है, रिस्क हमको हमारा मिनिमाइज करना है. Since the management is ultimately responsible to the investors, the objective of the corporate financial management should implement investment and the financing decision which should satisfy the shareholders by placing them all in equal optimum financial position. Financial decision ka framework in decision making. The satisfaction of the interest of the shareholders should be perceived as a mean to end, namely maximization of the shareholders' wealth. Friends, throughout financial management, हम लोग एक चीज तो पढ़ते ही हैं, क्या? कि भी हमको कोई भी decision जो लेना है, in that से the shareholders का wealth maximize होना चाहिए. क्योंकि ultimately being finance manager, we are responsible to the owners of the company. और ओनर्स ऑफ द कंपनी ने जो भी फंड्स लगाया है, जो भी रिस्क लिया है, उसके सामने उनको रिटर्न देने का वही हमारा ऑब्जेक्टिव है. वेदर वी लर्न मर्जर्स एंड एक्विजिशंस और वी लर्न पोर्टफोलियो मैनेजमेंट और वी लर्न डेरिवेटिव्स, वी लर्न फॉरेन एक्सचेंज रिस्क मैनेजमेंट, हम लोग कुछ भी लर्न कर रहे हैं, अल्टीमेटली उन सबका फाइनल ऑब्जेक्टिव यही है दैट से वी शुड बी एबल टू मैक्सिमाइज द वेल्थ ऑफ द शेयर होल्डर्स. सिंस द कैपिटल इज अ लिमिटिंग फैक्टर, the problem that the management will face is the strategic allocation of the limited funds between alternative uses in such a manner that the companies have the ability to sustain or increase investors' return through continual search for the investment opportunity that generate funds for their business and are more favorable for the investors. In short, ye kya kehna chahte hain? In short, ye log aisa kehna chahte hain. Let's say we should make investment in the proposals which have positive NPV. खत्म हो गया. और अगर एक से ज़्यादा projects हैं जिसका NPV positive है and you are having limited funds, then in that case capital rationing में कैसे decision लिया जाता है? वैसे decision लेने का है. That's it. Therefore, all businesses need to have the following three fundamental essentials. Strategy, financial resources and the right management. Friends, the word strategy is basically हम लोग काम कैसे करने वाले हैं. In a way that say हम लोग काम क्या करेंगे और उसके लिए हम लोग कौन सा method use करेंगे, that is what we understand is importantly the strategy. हम लोग कुछ ऐसा बोल सकते हैं that say like when India was independent in 1947, तो इंडिया के पास ऐसा चॉइस था एट दैट टाइम दैट से वेदर टू गो इनटू मोर एग्रीकल्चर सेक्टर और टू गो इनटू मोर प्रोडक्शन सेक्टर. इन अ वे दैट से द इंडस्ट्रियल ग्रोथ ज्यादा करना चाहिए एग्रीकल्चर, तो इंडिया ने डिसाइड किया दैट से वी विल गो फॉर द एग्रीकल्चर. समथिंग लाइक दिस इज व्हाट वी अंडरस्टैंड इज अ स्ट्रेटजी. वी अंडरस्टैंड दैट से जो भी हमारा प्रोडक्शन का प्लान है, वो प्रोडक्शन का प्लान हमको कैसा करना चाहिए, मैनुअल करना चाहिए या ऑटोमेटिक करना चाहिए, दैट इज अ स्ट्रेटजी. हमारा प्रोडक्ट जो है ना वो बहुत अच्छा है फॉर एग्जांपल, एंड वी आर कंसीडरिंग
Like presently we are working only in Gujarat and we are considering that say, let us expand all over India. अगर पूरे इंडिया में हम लोग हमारा प्रोडक्ट को लॉन्च करेंगे देन इन दैट केस हाउ वी विल सप्लाई द प्रोडक्ट, उसके लिए हम लोग क्या फ्रेंचाइजी सिस्टम में जाएंगे या हम लोग हमारा खुद का स्टोर्स ओपन करेंगे? खुद का स्टोर्स ओपन करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, एक ऑर्गेनिक ग्रोथ हो जाएगा। अगर हम लोग फ्रेंचाइजीज दे देंगे तो एक साथ बहुत सारा फ्रेंचाइजीज दे सकते हैं एंड वी विल बी हैविंग अ काइंड ऑफ इनऑर्गेनिक ग्रोथ। मैं फ्रेंड्स आपको क्या कहना चाहता हूँ, ये स्ट्रैटेजिक डिसीजन से और ये स्ट्रैटेजिक डिसीजन हमको एकदम केयरफुली लेना है। लेट अस से दैट से वी आर हैविंग अवर बिजनेस इन इंडिया एंड वी आर कंसीडरिंग दैट से लेट अस एक्सपांड अवर बिजनेस इवन टू अमेरिका, इवन टू यूरोप और से सम अदर कंट्रीज लाइक दिस, तो क्या हमको हमारा बिजनेस वहाँ पे एक्सपांड करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? ये एक स्ट्रैटेजिक डिसीजन है। स्ट्रैटेजिक डिसीजन का मतलब ये है दैट से यू आर रिक्वायर्ड टू अडॉप्ट अ स्ट्रैटेजी फॉर द पर्पस ऑफ दैट डिसीजन मेकिंग, उसको स्ट्रैटेजिक डिसीजन कहा जाता है। तो कोई भी बिजनेस में इस हिसाब से स्ट्रैटेजिक डिसीजन लेना है। नेक्स्ट इज द फाइनेंशियल सोर्सेस, कंट्रोल एंड सिस्टम टू सी इट थ्रू, एंड थर्ड इज द राइट मैनेजमेंट टीम एंड द प्रोसेस टू मेक इट हैपन। फाइनेंशियल सोर्सेस पैसा इकट्ठा करने का एक आइडिया है और वो आइडिया के ऊपर हम लोग ऐसा सोच रहे हैं दैट से कैसे एग्जीक्यूट करेंगे उसको, एक से ज़्यादा हमारे पास ऑप्शंस है। देन वी आर हैविंग द फाइनेंशियल रिसोर्सेस, पैसे इकट्ठा करना, और फिर वी हैव टू हैव द राइट मैनेजमेंट टीम हु विल बी एबल टू वर्क ऑन दिस। सो स्ट्रैटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट, that is the fundamentals of the business. Strategy may be defined as a long-term direction and the scope of an organization to achieve competitive advantage through configuration of the resources within a changing environment for the fulfillment of the stakeholders' aspiration and expectation. Investors maximize their wealth by selecting optimum investment and the financing opportunities. Using the financial models that maximize expected returns in absolute term at minimization of the risk. So, investor ka risk hum log kaise increase kar sakte by maximize the earning and minimization of the risk. Dekho, aap kuch apne dimag mein aisa socho ki hum log valuation kaise laate hain. वी अंडरस्टैंड इट से हम लोग वैल्यू ऐसे लाते हैं कि फ्यूचर का अर्निंग है या फ्यूचर का कैश फ्लोज है दैट इज डिस्काउंटेड इन द प्रेजेंट वैल्यू। तो अर्निंग या कैश फ्लो वो डिपेंड करता है कि हम लोग कौन सा मेथड दे रहे हैं। वैल्यूएशन का बहुत सारा कॉन्सेप्ट होता है फ्रेंड्स, बट दिस इज व्हाट्स द वन ऑफ द फंडामेंटल पॉइंट कि फ्यूचर के कैश फ्लोज को डिस्काउंट करो। तो देखो हम लोग हमारा वेल्थ मैक्सिमाइज कैसे कर सकते हैं, से बाय मेकिंग इन्वेस्टमेंट दैट से जनरेट गुड अर्निंग एंड वी ट्राई टू रिड्यूस द रिस्क। तो डिस्काउंटिंग फैक्टर कम होगा तो वैल्यू बढ़ेगा, अर्निंग बढ़ेगा, इवन इन दैट केस वैल्यू बढ़ेगा। देखो इन्वेस्टर्स मैक्सिमाइज देयर वेल्थ बाय सिलेक्टिंग द ऑप्टिमम इन्वेस्टमेंट एंड फाइनेंसिंग अपॉर्चुनिटीज using the financial models that maximize expected return in absolute at minimum risk. What concerns an investor is not simply the maximum profit but also likelihood of it arising, a risk return trade-off from a portfolio investment. Hamesha friends aisa yaad rakhne ka that जो हम लोग कैपिटल बजटिंग में करते हैं जिसमें क्या होता है कि हम लोगों का इंटेंशन ऐसा होता है दैट से वी आर एबल टू मैक्सिमाइज द एनपीवी ऑफ द प्रोजेक्ट। हाउएवर वी अंडरस्टैंड दैट से अलोंग विद दैट वी हैव टू आल्सो सी दैट से व्हाट इज द रिस्क दैट वी आर गोइंग टू अंडरटेक। सपोज कि मेरे पास 5 करोड़ रुपए है, एंड आई वॉन्ट टू मेक इन्वेस्टमेंट, तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं कोई ट्रेडिशनल बिजनेस कर सकता हूँ, जैसे कि मैंने रेस्टोरेंट ओपन किया, जैसे कि मैंने कोई ट्रेडिंग कंसर्न केमिकल का कोई बिजनेस किया, ट्रेडिशनल बिजनेस है।
और मैं कुछ नया कॉन्सेप्ट में इन्वेस्टमेंट कर सकता हूँ। तो नए कॉन्सेप्ट में इन्वेस्टमेंट करेंगे ना फ्रेंड्स, तो उसमें क्या होगा, रिस्क ज्यादा होगा, रिटर्न भी ज्यादा होगा। तो एट द टाइम ऑफ मेकिंग दिस काइंड ऑफ इन्वेस्टमेंट आई हैव टू बी कॉन्शियस दैट से एम आई प्रिपेयर्ड टू डू दिस, इफ येस देन इन दैट केस आई विल डू इट, अदरवाइज नॉट। रिटर्न ज्यादा है, पर रिटर्न के लिए रिस्क भी कितना ले रहे हो आपको उसका ध्यान पूरा का पूरा रखना है। दूसरा हम लोग कुछ ऐसा समझ सकते हैं, लिसन केयरफुली व्हाट आई एम गोइंग टू स्पीक, दूसरा हम लोग कुछ ऐसा समझ सकते हैं दैट से व्हेनेवर वी आर मेकिंग इन्वेस्टमेंट्स एट दैट टाइम वी हैव टू टेक इनटू अकाउंट लाइक दिस। जैसे कि आई कैन मेक इन्वेस्टमेंट इन स्टेट बैंक ऑफ इंडिया फिक्स डिपॉजिट, आई कैन मेक इन्वेस्टमेंट इन स्टॉक मार्केट, आई कैन मेक इन्वेस्टमेंट इन क्रिप्टो। अगर मैंने क्रिप्टो में इन्वेस्टमेंट किया तो क्या होगा, रिस्क बहुत ज्यादा है, उसके साथ क्या रिटर्न का पोटेंशियल भी बहुत ज्यादा है, क्यों, क्योंकि उसमें बहुत ही फ्लक्चुएशन हो रहा है। अगर मैंने प्राइस जब नीचे था तभी बाय किया, प्राइस ऊपर था तभी मैंने सेल किया, तो इन नो टाइम आई विल बी एबल टू मेक माय इन्वेस्टमेंट डबल ट्रिपल, जो ट्रेडिशनल इन्वेस्टमेंट में सालों लग जाएंगे। सो दिस इज व्हाट्स द एडवांटेज दैट यू हैव, पर उसके साथ साथ मेरा इन्वेस्टमेंट पूरा का पूरा साफ हो सकता है, ऐसा भी उसमें पॉसिबिलिटी है। मैं डेरिवेटिव्स में जब इन्वेस्टमेंट करता हूँ, मैं फ्यूचर्स में इन्वेस्ट कर दैट इज से फ्यूचर्स में डील करता हूँ, ऑप्शन में डील करता हूँ, तो उसमें भी ऐसा हो सकता है। विच दे फील कंफर्टेबल एंड विच मे बी यूनिक फॉर एवरी इंडिविजुअल, ये रिस्क रिटर्न ट्रेड ऑफ का उसका बात करना है। फ्रेंड्स कुछ मेजर्स होते हैं फॉर द पर्पस ऑफ मेजरिंग द रिस्क रिटर्न ट्रेड ऑफ, जैसे कि एक सीवी क्राइटेरिया होता है, इट इज रिस्क अपॉन रिटर्न, यानी कुछ स्टैटिस्टिकल टूल का यहां पे इस्तेमाल करना पड़ेगा फॉर द पर्पस ऑफ दिस एनालिसिस। SFM कंबाइंस बैकवर्ड लुकिंग रिपोर्ट फोकस डिसिप्लिन ऑफ द फाइनेंशियल अकाउंटिंग विथ मोर डायनेमिक फॉरवर्ड लुकिंग सब्जेक्ट ऑफ द फाइनेंशियल मैनेजमेंट। इट इज बेसिकली द आइडेंटिफिकेशन ऑफ द पॉसिबल स्ट्रैटेजीज कैपेबल ऑफ मैक्सिमाइजिंग एन ऑर्गेनाइजेशंस मार्केट वैल्यू। इट इन्वॉल्व्स अलोकेशन ऑफ द स्केयर कैपिटल रिसोर्सेस अमंग कंपीटिंग बिजनेस अपॉर्चुनिटीज। सिंपल, मेक इन्वेस्टमेंट इन प्रोजेक्ट हैविंग पॉजिटिव इनपीव। इट ऑल्सो एनकंपेंसेस द इम्प्लीमेंटेशन एंड द मॉनिटरिंग ऑफ द चोजन स्ट्रैटेजी एज टू अचीव द अग्रीड ऑब्जेक्टिव। ऑफकोर्स एक बार इन्वेस्टमेंट करने से बात खत्म नहीं हो जाता है, ये कोई स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का फिक्स डिपोजिट नहीं है कि जिसमें आपने आज इन्वेस्टमेंट किया और एक साल के बाद आप गए तो आपको पैसे मिल जाएंगे। ये सारे बिजनेस में आपको कॉन्स्टेंटली मॉनिटर करना पड़ेगा, वट इज द परफॉर्मेंस, वेदर द थिंग्स आर हैपनिंग एज पर वॉट वी हैड प्रेडिक्टेड और नॉट, मार्केट का सिचुएशन कैसा है, इन सब कुछ चीज को वहां पर कंसिडर करना ही करना है।